एक दिन गांव के बुरा दादा बाजार गए और एक दुकानदार से बोले, ये फोन दे, मैं टिकटॉक बनाऊंगा। दुकानदार हंसता हुए बोला, दादा आप क्या टिकटॉक बनाओगे? दादा बोला, तू कैमरा पकड़, मैं छींक मारूंगा। तू ये वीडियो टिकटॉक पे डाल और मैं छींक से वायरल हो जाऊंगा। दुकानदार हंसता हुआ बोला, अच्छा दादा आप शुरू करो। दादा ने ऐसी जोर से छींक मारी कि दुकानदार के सारे बाल उड़ गए। दुकानदार बोला, सर्वनाश, दादा के पास तो खतरनाक टैलेंट है। अगले दिन दादा का वीडियो टिकटॉक पर वायरल हो गया, पूरे 10 मिलियन व्यूज। कमेंट में कोई लिख रहा था, भाई इसकी छींक से तो भूकंप आ जाएगा, नासा भी इसको टेस्ट करना चाहता है। अगले दिन दादा ने अनाउंसमेंट किया, मैं अब सेलिब्रिटी हूँ, मुझे छींक दादा बुलाओ।